अच्छा, टुडे मैं ट्रक चेक कर रहा हूँ मान। ओके, बहुत सारे बंदे कहते हैं कि पाकिस्तान में ट्रक्स नहीं है मेरे इलेक्ट्रिशियन भाई। ठीक है, ये मान ट्रक आप देखेंगे TGS है। ओके, न्यू मॉडल 17 मॉडल। TGS में प्रॉब्लम ये है कि ये स्टार्ट नहीं होता था। ओके, जाल टेस्ट स्कैन टूल मैं इसको लगाऊंगा अभी। जाल टेस्ट इंटरनेशनल, जितनी भी जर्मनी के ट्रक है उनके लिए मैं एक स्पेशल डायग्नोस्टिक टूल लेके आऊँ। जाल टेस्ट ओरिजिनल मान वाल्वो जितने भी ट्रक हैं आप हमसे कांटेक्ट करें। ट्रक है मॉडल TGS 400। अच्छा जी, ये ट्रक स्टार्ट नहीं होता था। ओके, इसमें मैं लगाता हूँ स्कैन टूल जाल टेस्ट। मैं स्कैन करता हूँ। ओके, जाल टेस्ट से जाल टेस्ट अभी मैं मान जो ट्रक है ये 2017 मॉडल है TGS। अच्छा जी, जाल टेस्ट को मैंने सिस्टम स्कैन पे लगा दिया है। माशाल्लाह बहुत अच्छी लुक है जी, डैशबोर्ड नया, सारी जर्मन ट्रक पाकिस्तान में भी अब आ गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। किसी भी ट्रक का काम हो, मान मर्सिडीज वाल्वो, आप हमसे रब्ता करें। पहले फॉल्ट हमसे हल कराएं, फिर हमें पैसे दें। जो हम फॉल्ट आपको बताएंगे इंशाल्लाह गारंटी वाला होगा। अल्हम्दुलिल्लाह 15 से 20 मिनट के अंदर हम आपको गाड़ी का फॉल्ट निकाल के देंगे। अभी ये ट्रक में प्रॉब्लम थी, हम लास्ट में आपको अपने कस्टमर का इंटरव्यू भी करवाएंगे। ठीक है, ट्रक कितने दिन से खड़ा है। अभी इसका EDC 7 हम डायग्नोस कर रहे हैं। और जिन जिन भाइयों को पाकिस्तान के अंदर ट्रेनिंग चाहिए, ट्रेनिंग लेके सऊदी अरेबिया जाना चाहते हैं, वो मुझसे रब्ता करें। प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दूंगा, सॉफ्टवेयर की ट्रेनिंग दूंगा एंड सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग की। 3 ऑप्शन है। जो भाई फ्रेश हैं वो भी मेरे पास आ सकते हैं। मेरा शर्त यही है कि उनको बस इंग्लिश आती हो। जाल टेस्ट थोड़ा सा स्कैन में टाइम लेता है। मैं इसको प्रॉपर डायग्नोस करूंगा, गाड़ी को प्रोग्राम करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर मैं पहला बंदा हूं जो ये जाल टेस्ट लेके आया हूं। ये किसी कंपनियों के पास भी नहीं है। जो मान की कंपनी है या वाल्वो की, उनके पास भी इतना अच्छा टूल नहीं है। तो जितने भी भाई हैं वो मुझसे रब्ता करें। आपकी गाड़ियों के हम आपको 100% फाल देंगे। अभी जो कस्टमर मुझे लेके आया है, इसने मेरा नंबर भी यूट्यूब चैनल से लिया है। ओके, तो अभी उससे भी मैं आपको मिलवाता हूँ। इधर आ जाए खान भाई आप। ये एक मेरा पठान भाई है, इसने मेरा नंबर यूट्यूब चैनल से उठाया। कहता है कि हमारी मान गाड़ी है, जर्मनी का ट्रक है, तो उसको स्कैन करना है। मैंने बोला है भाईजान मुश्किल नहीं है, हमारे पास जो है कंप्यूटर भी जर्मनी के है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खान भाई क्या हाल है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी गाड़ी कितने दिन से खराब थी? हमारा गाड़ी तकरीबन 10-15 दिन खड़ा है। काफी सारे बंदे आए, ट्रक नहीं क्लियर हुआ। नहीं क्लियर हो रहा था। और आज आपके ट्रक पे मैंने कितना टाइम लगाया? यहाँ टोटली 25-20 मिनट लगाया है। अल्हम्दुलिल्लाह, यानी जल्दी से जल्दी फॉल्ट क्लियर किया है। 15 से 20 मिनट में हम या तो आपको गारंटी वाला फॉल्ट देंगे, ठीक है, या जो उसका सामान खराब होगा वो भी निकाल के देंगे। ज्यादातर अल्हम्दुलिल्लाह हम जिधर भी जाते हैं अल्लाह का करम है, गाड़ियां वैसे ही स्टार्ट हो जाती हैं। ये अभी नया ट्रक था, 2017 मॉडल है TGS। इसमें सिर्फ बस प्रोग्रामिंग का मसला था। हमने सॉफ्टवेयर रीसेट किया, प्रोग्राम किया, गाड़ी सेट हो गई है। तो इसलिए पाकिस्तान के अंदर जितनी भी मान बसें हैं और वाल्वो की बसें हैं, युटांग चाइना की जितनी भी नई बसेस हैं, आप हमसे रब्ता करें। इंशाल्लाह हम गारंटी वाले फॉल्ट्स आपको देंगे। जो भी हम सामान निकाल के देंगे ट्रक से, इंशाल्लाह वो ख़राब होगा वो ही निकाल के देंगे। हमारा काम ऐसा नहीं है कि 10 लाख का पार्ट्स निकाल दिया, वो डाला, फिर भी गाड़ी क्लियर नहीं हुई। हम अल्हम्दुलिल्लाह गारंटी वाला काम करते हैं।
और काफ़ी सारे मेरे भाई सऊदीया से मुझसे रब्ता करते हैं, हमें भी ट्रेनिंग चाहिए। जो इलेक्ट्रीशियन है, कंप्यूटर का काम जानते हैं, उनको प्रोग्रामिंग का काम मालूम नहीं है, तो इसलिए वो मुझसे रब्ता करें। ऑनलाइन भी मैं उनको इंशाल्लाह ट्रेनिंग दे दूंगा। माशाल्लाह अभी जाल टेस्ट ने इसके सारे सिस्टम उठा लिए हैं। जो मैंने इसको बोले हैं मुझे ये सिस्टम स्कैन चाहिए, तो इस जाल टेस्ट ने वो स्कैन कर लिए हैं। अभी अगर इधर कोई नॉर्मल टूल होता, लॉन्च वगैरह या कोई थिंक कार का, तो उसने इस पे काम नहीं करना था। वो सिर्फ लॉन्च और ये जो थिंक कार है, उन्होंने चीज़ों इन्हों पे ही काम करना है, मान वालों पे वो काम नहीं करते। ट्रक स्टार्ट हो गया जी अल्हम्दुलिल्लाह। अभी अपने डायग्नोस्टिक टूल का मैं आपको सारा सिस्टम दिखाऊंगा। जिन लोगों के पास गाड़ियां हैं एंड जो डीजल लेबॉर्ट्री वाले दोस्त हैं या मैकेनिक इलेक्ट्रीशियन है, ये कैसा टूल है, क्योंकि ये पाकिस्तान के अंदर पहले किसी ने नहीं देखा होगा और ना किसी के पास है। ये देखें, ये आपका फ्यूल पंप का प्रेशर और इंजेक्टर की वैल्यू। अभी इस गाड़ी की अल्हम्दुलिल्लाह 100% फ्यूल पंप ठीक है एंड इंजेक्टर की वैल्यू सारा कुछ ठीक है। आरपीएम बराबर है, गाड़ी के अंदर कोई मिसिंग नहीं है, 550 पे ही रुके हैं। माशाल्लाह 1250 जो है ना इसका फ्यूल पंप का प्रेशर है, बहुत अच्छा प्रेशर है इसका। अभी हम इसके दूसरे डेटे में जाते हैं। बैटरी वोल्टेज बराबर है इसके, 28 वोल्ट है, 550 आरपीएम है, एवरीथिंग इज ओके अल्हम्दुलिल्लाह। जो भाई भी शौक रखते हैं मान की ट्रेनिंग लें, सॉफ्टवेयर की एंड ऑटो इलेक्ट्रीशियन की, वो मुझसे रब्ता करें। ये देखें जी, ये सिस्टम, इसके अलावा किसी टूल में ये सिस्टम नहीं है। ओके, ये इसके अंदर अभी डिजिटल में आ गए, सॉरी सुई में। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छा रिजल्ट है जाल टेस्ट का। जिन भाइयों को अरब कंट्री के अंदर जाल टेस्ट चाहिए, वो इंशाल्लाह उनको मिल जाएगा। मेरे साथ कांटेक्ट करें, जाल टेस्ट आप जिधर भी होंगे उधर डिलीवर हो जाएगा। इसके अलावा आपको कैटरपिलर, कुमेंस, वाल्वो, कोई भी डायग्नोस्टिक टूल चाहिए आपको मिल जाएगा। और अगर आपको सऊदी अरेबिया, दुबई, कतर, बांग्लादेश, जितनी भी कंट्री हैं, उधर ही अगर आपको कोई बंदा गारंटी वाला चाहिए, मेरा जिम्मेवार बंदा, वो भी मिलेगा। अभी इसका मैंने पीटीएम को डायग्नोस किया है। ये देखें माशाल्लाह, इसका जो पूरा मीटर है, डैशबोर्ड है, सेम एज ए डैशबोर्ड इसके अंदर है मेरे पास स्कैन टूल में। ये मैं डायग्नोस्टिक टूल पाकिस्तान में इसीलिए लेके आया हूँ ताकि इधर जर्मनी के ट्रक बहुत ज़्यादा हैं, ओके, ताकि हम आपको प्रॉपर फॉल्ट दें। क्योंकि जब तक प्रॉपर डायग्नोस्टिक टूल नहीं होगा तो आप काम नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल, मान की बसेस हैं, उन पे अभी जब तक ये टूल हम नहीं लगाएंगे तो हम प्रॉपर फॉल्ट कैसे पकड़ेंगे, क्योंकि इस गाड़ी के अंदर इंसानी दिमाग नहीं घुस सकता, इस सॉफ्टवेयर ने ही इसको स्कैन करना है। तो इसलिए जितने भी भाई मेरे वीडियो देखते हैं वो कोशिश करें अच्छे से अच्छे टूल लें। अभी अगर आपके पास नॉर्मल टूल होंगे तो आप गाड़ी का फॉल्ट नहीं पकड़ सकते। अभी देखिए माशाल्लाह, जाल टेस्ट में सबसे पहले डायग्नोसिस का ऑप्शन है, सिस्टम डेटा है, मेजरमेंट है, एक्चुएट कंपोनेंट है, सिस्टम चेक है, पैरामीटर है, कैलिब्रेशन है। कैलिब्रेशन में हमारी क्लच की कैलिब्रेशन है। जब आप कोई चीज़ चेंज करते हैं, आपकी गाड़ी के गियर हार्ड हो जाते हैं, आप मेरे साथ रब्ता करें, ऐसे 5 मिनट में आपकी गाड़ी के गियर को नरम कर दूंगा, लूज़ कर दूंगा। गियर आप जैसे जेन्युइन लगते थे वैसे लगेंगे। नेक्स्ट हमारे पास पैरामीटर है।
अगर कोई भी भाई पाकिस्तान में किसी ट्रक की स्पीड कंट्रोल कराना चाहते हैं, यानी फॉर एग्जांपल वो 120 किलोमीटर है या 150, आप उसको 100 पे लेके आना चाहते हैं, वो भी हो जाएगा। यानी स्पीड लिमिट हम बढ़ा भी सकते हैं, हम कम भी कर सकते हैं, ये वाला फंक्शन। अभी नेक्स्ट इसके मैं जाता हूँ लाइटों वाला कंप्यूटर। इसकी जो लाइट्स वगैरह भी हैं वो भी पूरी कंप्यूटर से कंट्रोल हो रही हैं, इसलिए जब तक अच्छा स्कैन टूल नहीं होगा वो इन गाड़ियों पे काम नहीं कर सकता। ये देखें, ये इसका लाइट्स वाला कंप्यूटर है। लाइट्स एंड और इसके जो बॉडी वाले फंक्शन है उनको कंट्रोल करता है। ZBR है, ZBR इसका होता है लाइट्स वाला कंप्यूटर है, जिसके रूम के अंदर जितनी लाइटें वगैरह लगी हैं, सिस्टम लगी हैं, उनको कंट्रोल करता है। इसके अंदर भी सारे फंक्शन है, कैलिब्रेशन इसके अंदर भी काफ़ी सारी है। अभी हम इस ट्रक के सारे फॉल्ट करते हैं क्लियर, नेक्स्ट इसकी करते हैं इंशाल्लाह प्रोग्रामिंग। मेरी वीडियो को जो भाई पाकिस्तान के अंदर है, इलेक्ट्रीशियन है, मैकेनिक हैं या गाड़ियों वाले हैं, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जर्मनी के जो ट्रक है उनका काम करने वाला बंदा नहीं है। जिधर से भी मुझे कॉल आती है 2 महीने से गाड़ी खड़ी है, 1 महीने से खड़ी है। आपको पता है जो ट्रक चलने वाले हैं वो अगर एक दिन भी खड़ जाए तो नुकसान होता है। इसलिए आप हमसे रब्ता करें, इंशाल्लाह हम 15-20 मिनट के अंदर आपको गाड़ी का फॉल्ट 100% देंगे। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। ठीक है फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिए।